بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. كالذين من قبلكم. اس آیت میں منافقین کی پچھلے گزرے ہوئے کافروں کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، اور وہ تشبیہ کس چیز میں ہے؟ وہ اس چیز میں ہے کہ جس طرح پچھلے لوگ، پچھلے کافر جو ہیں، وہ دنیا کے ساز و سامان میں اپنی مرضی کے مطابق تصرف کرتے تھے، دنیا کی چیزیں اپنی خواہش کے مطابق استعمال کرتے تھے. تم بھی اسی طرح، یعنی کہ منافقین کو کہا جا رہا ہے کہ تم بھی ان کی طرح اپنی مرضی سے دنیا کے اندر دنیا کی چیزوں کو استعمال کرتے ہو. تو جو انجام ان کا ہوا، وہی انجام تمہارا ہوگا. اور اس کے بعد پھر اگلی آیت کے اندر اس کی ایک مثال ذکر ہوگی. تو یہ کل لذینہ من قبلکم سے پہلے انتم جو ہے وہ محذوف ہے، یعنی کہ انتم کل لذینہ من قبلکم، تم جو ہو ان لوگوں کی طرح ہو جو تم سے پہلے تھے. تو انتم کل لذینہ من قبلکم، تم لوگ اے منافقین ان لوگوں کی طرح ہو. من قبلکم، جو تم سے پہلے تھے. کانو، تھے وہ لوگ پہلے والے. اشد منکم، زیادہ شدید تر، زیادہ طاقتور تم سے. کس اعتبار سے زیادہ طاقتور تھے؟ قوتن، قوت کے اعتبار سے. و اکثر اموالم و اولادا، اور مال اور اولاد کے اعتبار سے بھی تم سے زیادہ تھے. پچھلے جو کفار تھے، اللہ تعالیٰ کے منکرین جو تھے، اللہ تعالیٰ کے باغی اور اللہ تعالیٰ کے دشمن جو تھے، اے منافقین تم سے زیادہ مضبوط تھے، تم سے زیادہ مال اور اولاد میں بڑے ہوئے تھے. فاستمتعوا بخلاقہم، تو انہوں نے فائدہ اٹھا لیا اپنے حصے سے، جو دنیا میں ان کا حصہ تھا اس سے انہوں نے فائدہ اٹھایا. فاستمتعتم بخلاقکم، اور تم بھی فائدہ اٹھا رہے ہو، تم بھی فائدہ اٹھاتے ہو اپنے حصے سے. کم استمتع، جس طرح فائدہ اٹھایا الذین من قبلکم، جو تم سے پہلے تھے. بخلاقہم، انہوں نے فائدہ اٹھایا اپنے حصے سے. تو جس طرح وہ انہوں نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا، اسی طرح تم بھی. نہیں بھائی اپنا کیم آف کر لیں پلیز، محمد نعیم بھائی اپنا کیمرہ بند کر لیں. جس طرح پچھلے کفار نے فائدہ اٹھایا اپنی دنیا کے ساز و سامان سے، اسی طرح آپ لوگ بھی فائدہ اٹھاتے ہو دنیا کے ساز و سامان سے. اور وخذتم کاللذی خاضوا، اور تم بھی اسی طرح دنیا میں مشغول ہو گئے، تم بھی دنیا میں اسی طرح مشغول ہو گئے جس طرح وہ لوگ مشغول ہو گئے تھے، جس طرح وہ لوگ دنیا کے اندر گھس گئے تھے، دنیا کے اندر مشغول ہو گئے تھے، ان کو اور کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی، اسی طرح تم بھی دنیا کے اندر مشغول ہو گئے. تو اب ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اولئک، وہ لوگ وہ ہیں کہ حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، تو یہ وہ لوگ وہ ہیں کہ دنیا اور آخرت میں ان کے اعمال جو ہیں وہ برباد ہو گئے. ان کو اپنے نیک اعمال کا جو بھی انہوں نے کیے، ان کا نہ دنیا میں کوئی بدلہ ملتا ہے، نہ آخرت میں کوئی بدلہ ملتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب ایمان موجود نہ ہو، حقیقی ایمان موجود نہ ہو، تو کوئی عمل بھی دنیا اور آخرت میں فائدہ نہیں دیتا. تو اسی لیے اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ واولئک هم الخاسرون، اور یہی لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں. الم یأتہم نبأ الذین من قبلہم، اب پچھلی قوموں کی مثال ہوگی جن کے ساتھ تشبیہ دی، اب ان کی مثال بیان ہوگی. کیا
इनके पास अलम यातिहिम, क्या इनके पास नहीं आई, नबा उल्लज़ीना मिन कबलिहिम, नबा कहते हैं खबर को, नबा उल्लज़ीना खबर उन लोगों की, मिन कबलिहिम जो इनसे पहले थे, क्या इनके पास उनकी खबर नहीं आई, क्या इनको उनका अंजाम और उनकी खबर नहीं पहुंची। और वो कौन है, कौम नूहिन नूह की कौम, व आदिन और कौम आद, व समूदा और कौम समूद, व कौम इब्राहिमा इब्राहिम की कौम, व अस्हाबी मदियन और मदियन वाले, वलमुतफिकात और बाकी उल्टाई गई बस्तियां, वलमुतफिकात उल्टाई गई बस्तियां। तो अतत हम रसुलहुम बिल बय्यिनाती, इन बस्तियों वालों के पास उनके रसूल आए बिल बय्यिनाती वाजह दलायल लेकर, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने उनका इनकार कर दिया। अतत हम रसुलहुम बिल बय्यिनाती फजलमु फजलमु, इन लोगों ने जुल्म किया या इन लोगों ने इनकार कर दिया। फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, बस अल्लाह ताला ने जब इनको अजाब दिया, अल्लाह ताला ने इनको तबाह बर्बाद कर दिया, तो सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ने इन पर जुल्म किया, तो जवाब यह है कि फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, अल्लाह उन पर जुल्म करने वाला नहीं था, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन ये जो लोग थे ये खुद अपने ऊपर जुल्म किया करते थे, इन्होंने खुद से जुल्म किया अपनी जान पर। और उस जुल्म से मुराद क्या है, अंबिया की तकजीब करना और कुफर करना, अल्लाह ताला का इनकार करना, अल्लाह ताला की बात को, अल्लाह ताला के अंबिया को तस्लीम ना करना, तकजीब करना, उनको झुठलाना, तो ये गोया के उनका अपने ऊपर जुल्म करने की तरह है, क्योंकि उनके इसी अमल की वजह से अजाब उन पर आया, तो इस अजाब का सबब वो खुद हैं, ऐसा नहीं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको अजाब देकर उन पर कोई जुल्म किया हो। वल्मुमिनून वल्मुमिनातु बादुहुम औलिया बाद, पीछे जो है वो मुनाफिकीन की सिफत बयान की थी कि अल मुनाफिकूना वल मुनाफिकातु बाज़ुहुम मिन बाज़, तो यहाँ पर अब उसके मुकाबले में मोमिनों के औसाफ बयान होंगे। वल मुमिनूना वल मुमिनातु बाज़ुहुम औलिया उबाद, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में बाज़ बाज़ के औलिया हैं। यामुरूना बिल मारूफी, ये नेकी का हुक्म देते हैं, मारूफ का हुक्म देते हैं, मारूफ वो है जिसको शरीयत मारूफ कहे। وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, और मुनकर से मना करते हैं। وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, नमाज को कायम करते हैं। وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, जक़ात को अदा करते हैं। وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं। इनका अंजाम क्या होगा, उलाइका ये वो लोग है कि سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ, अल्लाह ज़रूर इन पर रहम करेगा। إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, बेशक अल्लाह ताला غالب और حکمت والا है। उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, ये वो लोग हैं जो इन औसाफ से मुत्तसिफ हैं। उलाइका ये वो लोग जो कि इन औसाफ से मुत्तसिफ हैं। वो औसाफ क्या हैं, पहला वसफ ईमान जो वल्मुमिनूना वल्मुमिनातु में है, दूसरा वसफ यामुरूना बिलमारूफी वयनहूना अनिल मुनकरी तीन, वयुकीमूना सलाता चार, वयुतूना ज़कात पाँच, और वयुतीउना अल्लाह व रसूलहु छः। तो ये औसाफ जो लोग इन औसाफ से मुत्तसिफ हैं, अल्लाह उन पर जरूर रहम करेगा। इन अल्लाह अजीजुन हकीम, तो ये अल्लाह ताला उन पर जरूर रहम करेगा, तो उस रहम की तफसील क्या है, तो अगली आयत के अंदर बशारत है, और उस तफसील उस रहम की तफसील है कि वो रहम है क्या, तो बशारत है, बशारत और रहम की तफसील। वअद अल्लाहुल मुमिनीना वल मुमिनाती, अल्लाह ने वादा किया है मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों से, किस चीज़ का वादा किया है, ये उस रहम की तफसील है जो अल्लाह करेगा। जन्नातिन, ऐसे बागात का वादा किया है कि तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहा, उसकी निचली जानिब, अल अनहारु, नहरें, और खालिदी नफीहा, और ये ईमान वाले मर्द और ईमान वाली औरतें उनमें हमेशा रहेंगी। व मसाकिन तय्यिबतन, और बड़े मज़ेदार रहने की जगहों का वादा किया है। फी जन्नाति अदनिन, हमेशगी की जन्नतों में, हमेशगी वाली जन्नतों में रहने की मजेदार जगह, मसाकिन, मस्कन, उनका वादा अल्लाह ताला ने किया है। सिर्फ इन्हीं चीजों का वादा किया है, नहीं नहीं वरिजवान मिन अल्लाह अकबर, और एक अल्लाह की रजा भी है जो कि सबसे बड़ी नेमत है, सबसे बड़ी चीज है। तो इन सब नेमतों के साथ साथ अल्लाह की हमेशा की रजा भी हासिल होगी जो कि सबसे बड़ी चीज है। और ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, और यही बहुत ही बड़ी कामयाबी है, यही असल कामयाबी है। तो फरमाया या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफार वल मुनाफिकीन वगलुज अलैहिम, अब इस आयत में खिताब है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, और ईमान वाले भी उसमें दाखिल हैं। पिछली आयतों में काफिरों और मुनाफिकों के साथ
सिफात और हालात में मुकाबला हुआ। पहले जो है वो काफिरों के साथ मुनाफिकों को तशबीह दी, मुनाफिकीन की सिफात बयान की, उसके मुकाबले में मोमिनों की सिफात बयान की और उनका अंजाम जिक्र किया। तो अब मोमिनों को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म है कि काफिरों और मुनाफिकों के साथ सख्ती कीजिए, इनके साथ किसी किस्म की शफकत और नरमी करने की जरूरत नहीं है। तो फरमाया या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिदिल कुफारा वल मुनाफिकीना, जिहाद कीजिए कुफार से और मुनाफिकीन से। वगलुज अलैहिम, और उन पर सख्ती कीजिए। वगलुज अलैहिम, गिलजा जो है वो शफकत, शफकत की जिद है, शफकत की जिद होती है गिलजा, और सख्ती, तो इन पर सख्ती कीजिए। वाहुम जहन्नम, और इनका ठिकाना जहन्नम है। वबिसल मसीर, और बहुत ही बुरा वो ठिकाना है, बहुत ही बुरा वो ठिकाना है जहन्नम जो है वो बहुत बुरा ठिकाना है। तो कुफार के साथ तलवार और जुबान के साथ जिहाद है, और अगर दारुल इस्लाम में हो तो तब जुबान के साथ इनके साथ जिहाद है। इसी तरह मुनाफिकीन के साथ भी सख्ती का जो है वो अल्लाह ताला ने अपने नबी को हुक्म दिया है। वबिसल मसीर, जब कुफार के साथ मुशाबहत दी मुनाफिकीन को कि ये जो है वो कुफार जैसे कुफार की तरह हैं, और इसी तरह पीछे जो आयत गुजरी थी कि जब इनसे कहा जाता है कि तुमने ये बात की है, तो ये कहते हैं कि हम तो कुन्ना नफूजू व नलअब, जिस तरह पिछली आयत में गुजरा है, आयत नंबर 65 के अंदर जो गुजरा है, वला इन सअलतहुम लयकूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नखूज़ू व नलअब। तो अब जो है वो ये लोग कस्में खाते खाएंगे कि हमने तो ऐसी बात की ही नहीं। जब इनको बताया जाए कि ये बात करने से तो तुम काफिर हो गए हो, तो फिर ये कहते हैं कि नहीं, हमने तो ये बात की ही नहीं, उस बात को करने से इनकार कर देते हैं और झूठी कस्में खाने लगते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है यहलिफूना बिल्लाहि मा कालू, ये अल्लाह की कस्में खाते हैं, यहलिफूना बिल्लाहि, अल्लाह की कस्में खाते हैं, मा कालू, कि इन्होंने ये बात नहीं की। यहाँ पर मा नाफिया है, मा मौसूला नहीं है। यहलिफूना बिल्लाहि मा कालू, अल्लाह की कस्में खाते हैं कि मा कालू, इन्होंने नहीं कही। क्या नहीं कहा इन्होंने? वो बात जो कि इनसे पूछा गया कि क्या तुमने अल्लाह के बारे में, अल्लाह के रसूल के बारे में, सहाबा के बारे में, दीन के बारे में ये बात कही है? तो कस्में खा खा कर कहते हैं कि नहीं नहीं, हमने तो ये बात की ही नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलकद कालू, और यकीनन इन्होंने बात कही है। क्या कौन सी बात कही है? कलिमतल कुफरी, कुफर वाली बात, कुफर वाला कलिमा इन्होंने कहा है। वकफरू बाद इस्लामिहिम, वकफरू बाद इजहारी इस्लामिहिम, और इन्होंने कुफर किया है अपने इस्लाम को जाहिर करने के बाद। बादा इजहारी इस्लामिहिम, क्योंकि पहले भी इन्होंने इस्लाम का इजहार ही किया हुआ है, असल में हकीकी मानों में इस्लाम तो ये लेकर आए नहीं। तो वकफरू बादा इस्लामिहिम, इन्होंने इस्लाम जाहिर करने के बाद कुफर किया है। वह हम्मू, और इन्होंने इरादा किया है, बीमा, उस चीज का के जो लम यनालू, जिसको ये हासिल नहीं कर सकते। इससे मुराद क्या है? इससे मुराद उनका अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की कोशिश और साजिश है, जिसमें वो कामयाब नहीं हो सके। तो इन्होंने वो कलिमतुल कुफर भी कहा है, अल्लाह के नबी के खिलाफ प्लानिंग भी की है, और कफर कत्ल करने की साजिश भी की है। वमा नकमू, और नहीं इन्होंने ऐब लगाया, ये जो अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ बातें करते हैं, ये इनका नहीं, इसकी वजह सिर्फ यही है कि पहले ये फकीर थे, तो इनको अल्लाह और उसके रसूल ने गनी कर दिया। इनके पास कुछ भी नहीं था, ये लोग आपस में लड़ते रहते थे। जब अल्लाह और उसका रसूल जो है उन्होंने इनको माले गनीमत में से और दूसरे अमवाल में से माल दे देकर गनी कर दिया, तो अब ये अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ जो है वो तबसरे करते हैं। तो वमा नकमू, नहीं ये ऐब लगाते, इल्ला, मगर इस वजह से कि अन अग्नाहुमुल्लाहु व रसूलुहु, के इनको गनी कर दिया अल्लाह ने और उसके रसूल ने, मिन फजली ही, अपने फजल से। फइन यतूबू, अगर ये तौबा कर लें, किस चीज से तौबा कर लें? अपने निफाक से। फइन यतूबू, अगर ये अपने निफाक से तौबा कर लें, यकु खैरन लहुम, तो होगा इनके लिए ज्यादा बेहतर। इनके लिए बेहतर यही है कि ये अपने निफाक से तौबा कर लें। वइन यतवल्लु, और अगर ये फिर जाएं, अनि तौबती, तौबा करने से, अगर ये फिर जाएं तौबा करने से, अगर ये तौबा करने से इनकार कर दें, तौबा करने से एराज करें, तो क्या होगा? युअज्जिबहुमुल्लाहु, अल्लाह इनको अजाब देगा, आदाबन अलीमा, दर्दनाक अजाब, फिर दुनिया वल आखिरह, दुनिया में भी और आखरत में भी। वमा लहुम, और नहीं होगा इनके लिए, फिल अर्जी, जमीन में,
मिं वलीयिन, कोई भी मददगार, वला नसीर, और कोई भी मदद करने वाला, मिं वलीयिन, कोई भी कारसाज, वला नसीर, और कोई भी मदद करने वाला, कोई दोस्त और कोई मददगार इनके लिए नहीं होगा। तो इस आयत में इनके लिए, इनको जो है वो तौबा की तरगीब है और तख़वीफ़ उखरवी भी है, बल्कि तख़वीफ़ दुनियावी भी है कि अगर ये अपने निफाक से तौबा कर लें तो इनके हक में ज्यादा बेहतर है। इसमें तरगीब लग तौबा है। वइन यतवल्लौ युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु अज़ाबन अलीमन फिद दुनिया वल आखिरा। इसमें तख़वीफ़ दुनियावी और तख़वीफ़ उखरवी है कि अगर तौबा करने से इनकार करेंगे तो फिर बच नहीं सकेंगे, बल्कि अल्लाह ताला दुनिया में भी अजाब देगा, आखिरत में भी अजाब देगा। दुनिया में अजाब की क्या सूरत है कि मुसलमानों के हाथों कत्ल भी किया जा सकता है, मुसलमानों के हाथों जलालत भी होगी, और दुनिया के अंदर भी किसी भी किस्म का कोई फायदा हासिल नहीं हो सकेगा, और आखिरत का अजाब वो तो मरते ही शुरू हो जाएगा। वमा लहुम फिल अर्ज मिन वलीय्यिन वला नसीर। और अल्लाह के मुकाबले में कोई दोस्त, कोई मददगार ऐसा नहीं होगा कि जो इनको अल्लाह के अजाब से बचा सके। अब अगली आयात में मुनाफिकीन की एक दूसरी किस्म का तذکرہ होगा और मुनाफिकीन का उयूब का बयान जो है वो होगा। और अगली आयत के अंदर जो मुनाफिकीन का ऐब बयान होगा वो क्या ऐब है? वो ऐब है कि जो अल्लाह ताला से वादा करके वादा खिलाफी करते हैं और अपनी कस्मों को पूरा नहीं करते। अल्लाह ताला से वादा करके वादा खिलाफी करते हैं और अपनी कस्मों को पूरा नहीं करते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमिनहुम, और इनमें से बाज वो हैं कि मन आहद अल्लाह, जिन्होंने अल्लाह से अहद किया था, जिन्होंने अल्लाह से अहद किया था, वादा किया था कि लइन आताना मिन फजलिही, लइन, और अगर आताना अल्लाह हमें देगा, मिन फजलिही, अपने फजल से, क्या देगा? माल देगा, तो लनसद्दकन्ना, हम जरूर जरूर सदका करेंगे, हम जरूर अल्लाह के रास्ते में खर्च करेंगे, वलनकूनन्ना मिनस सालिहीन, और हम सालिहीन में से हो जाएंगे। लेकिन फिर क्या हुआ कि फलम्मा आताहुम मिन फजलिही, बस जब अल्लाह ने उनको दिया, मिन फजलिही, अपने फजल से अल्लाह ने उनको माल दे दिया, तो बखिलू भी, वो उस माल के साथ बुखल करने लगे और उसको अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से रुक गए। वह तवल्लऊ, और अपने अहद से फिर गए, वह तवल्लऊ, अपने अहद से फिर गए, वहुम मुअरिज़ून, इस हाल में कि वो एराज करने वाले थे। तो आकबहुम, तो इसके नतीजे में क्या नहीं हुआ? इसके नतीजे में जब इंसान अल्लाह ताला से किया हुआ वादा तोड़ देता है और अपनी कस्मों को पूरा नहीं करता और अल्लाह ताला के साथ जो है वो फ्रॉड करने की कोशिश करता है, तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला उस दिल के अंदर निफाक पैदा कर देते हैं। तो फरमाया कि फअअक़बहुम निफाकन फी कुलूबिहिम, अल्लाह ने पीछे लगाया उनके निफाक, फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में, अल्लाह ने उनके इस अल्लाह से अहद चिकनी करने की वजह से, ये शायद के अंदर आ जाएगी वजह कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों के अंदर निफाक क्यों पैदा कर दिया। तो फआकबहुम निफाकन फी कुलूबिहिम, अल्लाह ने उनके पीछे लगा दिया निफाक उनके दिलों में, इला यौमि यलकौनहु, उस दिन तक के जिस दिन वो अल्लाह से मुलाकात करेंगे, उस वक्त तक के लिए निफाक जो है वो उनके साथ चिमड़ गया। बीमा, और इसके बाद उसकी इस वजह क्या थी, इस चीज की क्या वजह थी कि अल्लाह ने उनके दिलों में निफाक पैदा कर दिया? बीमा अखलफुल्लाह, उस सबब से कि जो उन्होंने मुखालफत की थी अल्लाह की। अल्लाह की मुखालफत से मुराद क्या है? मा वादूहू, उस वादे की मुखालफत के जो उन्होंने अल्लाह से किया था। एक तो ये वजह थी कि अल्लाह से किए हुए वादे की वादा शिकनी की थी, अहद शिकनी की थी, और दूसरी वजह यह है कि वह भी मा कानू यकज़िबून, और दूसरी वजह यह है कि जो वो झूठ बोला करते थे अल्लाह के साथ, अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते थे, तो इस वजह से अल्लाह ताला ने उनके दिलों के अंदर निफाक पैदा कर दिया। तो जब ये लोग ऐसे काम करते हैं और अल्लाह से झूठे वादे करके अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं और ये समझते हैं कि अल्लाह ताला हमारे दिलों के हाल को नहीं जानता, तो अलम या आलमू, क्या ये नहीं जानते कि अन्नल्लाह या आलमू सिर्रहुम व नजवाहुम, कि बेशक अल्लाह तो खूब जानता है उनकी पोशीदा बातों को, उनकी सरगोशियों को, अल्लाह तो उनकी पोशीदा छुपी हुई बातों को भी जानता है, उनकी सरगोशियों को भी जानता है। व अन्नल्लाह अल्लामुल गुयूब, पोशीदा बातें और सरगोशियां तो एक तरफ छोड़ दो, वह अन्नल्लाह अल्लामुल गुयूब, अल्लाह ताला तो खूब अच्छी तरह जानने वाला है तमाम किस्म की पोशीदा बातों का जो इंसान से पोशीदा होती हैं। ताला के लिए गैब और शहादत एक ही है, अल्लाह ताला के लिए कोई भी चीज गैब नहीं है। ये गैब जो होता है ये इंसानों के एतबार से होता है, तो जो भी चीजें इंसानों से पोशीदा हैं अल्लाह ताला तो उनको भी खूब जानने वाला है। तो जब ये दिल के अंदर ये रख के कि हम अल्लाह से झूठा वादा कर रहे हैं, अल्लाह को धोखा देंगे, तो झूठी कसम खा रहे हैं, झूठी नजर मान रहे हैं, तो इनको पता होना चाहिए कि अन्नल्लाह अन्नल्लाह यालमु सिर्रहुम व नजवाहुम, के बेशक अल्लाह ताला इनकी
पोशीदा बातों को, इनकी सरगोशियों को भी जानता है। वअन्ना अल्लाहा अल्लामुल गुयूब, और अल्लाह ताला गुयूब को, गैब की बातों को भी खूब जानने वाला है। अगली आयात में मुनाफिकीन को जजर है और मुनाफिकीन की चंद बुरी सिफात का तस्करा है, और वो सिफत क्या है? वो ये है कि एक तो ये लोग खुद अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते, जिस तरह पीछे हुआ था, वला युन्फिकूना इल्ला वहुम कारिहून, ला यातूना सलाता इल्ला वहुम कुसाला वला युन्फिकूना इल्ला वहुम कारिहून। अल्लाह के रास्ते में जो खर्च करते हैं बहुत मरे हुए होते हैं, बड़े मजबूरी से, बड़े फंसे हुए होते हैं जब अल्लाह के रास्ते में इनकी जेब से कुछ निकलता है। तो इस आयत के अंदर इनके ऐब का तذکرہ होगा कि ये सहाबा का मजाक उड़ाते हैं। सहाबा का मजाक ये कैसे उड़ाते हैं कि अगर कोई अमीर सहाबी ज्यादा माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करता तो ये कहते हैं कि देखा, ये तो रियाकार है, ये तो क्या है, रियाकार है। और अगर कोई कमजोर और गरीब सहाबी अपनी थोड़ी सी जमा पूंजी, अपनी मजदूरी अल्लाह के रास्ते में खर्च करता तो उसका इस्तेहजा करते कि इतने इतने थोड़ा सा खर्च करने से क्या होगा, ये 5-10 रुपयों से क्या होगा जो ये अल्लाह के रास्ते में इसको खर्च कर रहा है। तो जो ज्यादा माल खर्च करते उनको ये कहते कि ये तो रियाकार हैं, इनको ऐब जुई करते, और जो कम माल खर्च करते उनका इस्तेहजा करते। तो इस वजह से इनको तख़वीफ दी गई है, इस आयत के अंदर इनको तख़वीफ उखरवी है, आखरत के अजाब से डराया गया है और वईद है। तो उन्हीं मुनाफिकीन की सिफत बयान करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ीना, ये वो लोग हैं कि जो यलमिज़ूना, ऐब लगाते हैं, ये वही लफ्ज है, लम्ज जो पहले गुजरा था, यलमिज़ूना ऐब जो ही करते हैं, अलमुत्तवईना रगबत करने वालों को, रगबत करने वालों को ऐब लगाते हैं, और ये रगबत करने वाले कौन है, मिनल मुमिनीना, मोमिनों में से है, मोमिन है ये वो सहाबा जो के बढ़ चढ़ कर अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, उनको ऐब लगाते हैं। किस मामले में ऐब लगाते हैं, फिस सदकाती अई फी मुआमलत सदकाती, सदकात के मामला में, सदकात के बारे में उनके ऊपर ऐब जोई करते हैं। और वो क्या है, वो ये है कि ये तो बड़े रियाकार हैं, देखा इतना ज्यादा माल अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहे हैं, ये तो रियाकारी कर रहे हैं। और दूसरा क्या करते हैं, वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम, और वो सहाबा के जो नहीं पाते, इल्ला जुहदहुम मगर सिर्फ अपनी मजबूरी, अपनी जो उनकी मजदूरी होती है उसी मजदूरी के अलावा उनके पास कुछ भी नहीं होता, अपनी मेहनत और ताकत का सिला उसको सिर्फ पाते हैं, और उसको जब वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं तो फयसखरूना मिनहुम, ये मुनाफिकीन उनका तमस्कुर करते हैं। तो सखीर अल्लाह मिनहुम, अल्लाह इनको इनके मजाक का बदला देगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और इनके लिए दर्दनाक अजाब है, इनके लिए मुलिम अज़ाबुन मुलिम, दर्द देने वाला अजाब है। तो ये है तख़वीफ उखरवी। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और मोमिनों को खिताब है, और उस खिताब के अंदर क्या है, इस खिताब के अंदर भी मुनाफिकीन के लिए वईद है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, इस्तग़फिर लहुम औला तस्तग़फिर लहुम, आप इनके लिए मग़फ़रत करें या इनके लिए मग़फ़रत ना करें, आप इनके लिए मग़फ़रत करें या इनके लिए मग़फ़रत ना करें, अल्लाह ताला इनको माफ़ करने वाला नहीं है। आप इनको इनके लिए मग़फ़रत तलब करें या ना करें, अल्लाह ताला तो इनको माफ़ करने वाला नहीं है। तो फरमाया कि इस्तग़फिर लहुम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनके लिए मग़फ़रत तलब करें, औ ला तस्तग़फिर लहुम, या आप इनके लिए मग़फ़रत ना तलब करें, इन तस्तग़फिर लहुम 70 मर्रतन, इन तस्तग़फिर लहुम, अगर आप मग़फ़रत तलब करेंगे इनके लिए 70 मर्रतन, 70 मरतबा भी, तो फलन यग़फिर अल्लाहु लहुम, अल्लाह इनको हरगिज माफ करने वाला नहीं है, अल्लाह इनकी मग़फ़रत नहीं करेगा। और ये ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है कि अल्लाह ताला इनकी मग़फ़रत नहीं करेगा, ज़ालिका, ये इनके अदम मग़फ़रत इसीलिए है कि भी अन्नहुम कफ़रू बिल्लाही व रसूलिही, कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफर किया है, ये बा सबबिया है, ज़ालिका भी सबब अन्नहुम कफ़रू बिल्लाही व रसूलिही, ठीक है, यहाँ पर बा सबबिया है, सबब का बयान हो रहा है, ये इनकी मग़फ़रत ना होना, यहाँ तक कि आप 70 मरतबा भी मग़फ़रत तलब करें तो मग़फ़रत ना हो, ये इस वजह से है कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफर किया है। और वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह ताला फासिक कौम को हिदायत नहीं देता, अल्लाह ताला फासिक कौम की रहनुमाई नहीं करता। जी, फासिकीन से यहाँ पर क्या मुराद है, एतिकादी फिस्क। जी बारकल्लाह फीकुम, यहाँ पर वही एतिकादी फिस्क मुराद है जिनका तस्करा चल रहा है मुनाफिकीन का, बारकल्लाह फीक।
ये जो है सबईना मर्रतन, इसके बारे में उलमा ये कहते हैं कि असल में सबईना मर्रतन कहने की वजह यह है कि इससे मुराद होता है बहुत ज्यादा अदद, यानी कि जब किसी चीज के लिए मुबालगे का अदद इस्तेमाल करना हो उस वक्त जो है वो ये अदद बोला जाता है। इससे मुराद सिर्फ ये नहीं है कि अगर आप 71 मरतबा करें, 71 मरतबा करें तो माफी हो जाएगी, बल्कि इससे मुराद यही होता है कि जिस तरह हम अपने उर्दू के अंदर भी बोलते हैं कि भाई तुम्हें 1000 मरतबा कहा है या तुम्हें 70 दफा जो है वो तुम्हें आवाज दी है लेकिन तुम मेरी बात नहीं सुन रहे, तो मुराद ये नहीं होता कि 70 दफा आवाज दी है, मुराद ये होता है कि एक बड़ा अदद मतलूब होता है, मुबालगा मतलूब होता है कि आप जितनी दफा मर्जी इनके लिए मगफिरत तलब कर लें, इनको अल्लाह माफ करने वाला नहीं है। जी नूर हीरा पूछें। सर ये भी अन्नहुम का तो बासबबिया है और बिल्लाही का ये कफरू के, कफरू जो है ना, कफरू ये मुतअद्दी हो रहा है इस बा के साथ, बा के साथ मुतअद्दी हो रहा है। और जिस तरह मैंने कल आपको बताया था ना कि जब ईमान, आमना यूमिनु ईमानन, बा के साथ मुतअद्दी होता है तो उसका माना क्या होता है, ईमान लाना, और जब लाम के साथ होता तो ईमान के लिए। नहीं। आप कल थी आप दर्स में? जी सर थी। अच्छा, वो जो आयत थी कि कुल उज़नु खैरिल लकुम युमिनु बिल्लाही व युमिनु लिल मुमिनीन, कुल उज़नु खैरिल लकुम युमिनु बिल्लाही व युमिनु लिल मुमिनीन। उधर मैंने आपको ये बताया था कि जब आमना युमिनु ईमानन बा के साथ मुतअद्दी होता है तो मुराद ईमान शरई होता है, और जब लाम के साथ मुतअद्दी होता है तो ईमान लुगवी मुराद होता है, यानी कि किसी की बात को तस्लीम करना, किसी की बात की तस्दीक करना, ठीक है, किसी की बात जी मानना। तो हमने वहां पर क्या तर्जुमा किया था, युमिनु बिल्लाही अल्लाह पर ईमान लाता है, व युमिनु लिल मुमिनीना मोमिनों की बात की तस्दीक करता है, ठीक है। तो इसी तरह जब कफरू, कफारा यकफुरु जो है, जब ये बा के साथ मुतअद्दी होता है तो इससे कुफर शरई मुराद होता है, जिसको हम शरीयत में कुफर कहते हैं, ठीक है। वरना जो जी काफारा मादा है इसका असल माना तो होता है छुपाना किसी चीज को, किसी चीज को छुपाना, ठीक है। तो इसीलिए कुरान मजीद के अंदर ये लफ्ज जो है वो किसान के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, किसानों के लिए भी। किसान के लिए क्यों इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि किसान जमीन के अंदर दाने को छुपाते हैं, ठीक है। इसी तरह बाज दफा इस लफ्ज का माना होता है कफारा, काफारा का जो मादा है, बाज दफा इसका माना होता है नाशुक्री करना, नाशुक्री करने के माना में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। और यानी कि कई मरतबा कुरान मजीद के अंदर भी इसी माना में इस्तेमाल हुआ है, नाशुक्री करने के माना में, तो अल्लाह का शुक्र अदा करने के मुकाबले में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। लेकिन जब ये लफ्ज बा के साथ मुतअद्दी होता है, जब ये लफ्ज बा के साथ मुतअद्दी होता है उस वक्त इससे मुराद कुफर शरई होता है, वो कुफर जो अल्लाह का कुफर करना और जो ईमान के मुकाबले में जो कुफर होता है ना, इससे मुराद वो कुफर होता है। तो कफरू बिल्लाही, उन्होंने अल्लाह का कुफर किया, अल्लाह का इनकार किया है, व रसूली ही, तो यहाँ पर भी बा जो है वो मौजूद है अतफ जो पड़ रहा है वाओ की वजह से, तो कफरू बिल्लाही व कफरू बि रसूली ही, इस तरह है। तो इस वजह से है कि इन्होंने अल्लाह का इनकार किया है और अल्लाह के रसूल का कुफर किया, अल्लाह का कुफर किया और अल्लाह के रसूल का कुफर किया। बात समझ आ गई आप? जी सर, जज़ाकअल्लाह। भैया वल्लाहु ला यहदिल कौम अल फासिकीन, और अल्लाह ताला फासिक कौम को हिदायत नहीं देता। अगली आयात के अंदर मुनाफिकीन के लिए जजर है। अभी अभी तक के लिए कोई सवाल है तो पूछ लें, आज हमारी स्पीड कुछ ज्यादा है। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सदी पीछे ना हमने क्या था, हम अल्लज़ीन यलमिज़ून अल्मुतव्विरीन, जी ऐब लगाते हैं वो लोग जो ऐब लगाते हैं मुतव्विरीन, जी रगबत करने वालों की, हाँ खुशी से देने रग वाले भी। रग ये किसी ने लिखा है ये माना? जी जी ये लिखा हुआ है, हाँ मैंने काम उसे करते काट हैं के। जी। क्या क्या मोहम्मद नईम भाई बताइए क्या कह रहे हैं आप? खुशी से देने वालों को लिखा हुआ है ना, ये तो मैंने उसे काट के रगबत करने वाले लिखा है। नहीं, काटने की जरूरत नहीं है, काटने की जरूरत नहीं है, लेकिन मुख्तलिफ मुतरजमीन का मुख्तलिफ उसलूब होता है, ठीक है। तो माना इसका खुशी से देने वाले भी हो सकता है, लेकिन बात यह है कि जो दूसरे हैं, सवाल इस पे ये है मेरा
कि जो दूसरे हैं जो ला यजिदूना इल्ला जोहदहुम वाले जो हैं वो मजबूरन दे रहे हैं, वो सहाबा जो कि कम माल देने वाले हैं सर वो भी वो तो तो अपनी मेहनत में से दे रहे हैं ना, वो तो अपने लखाया ना, अपनी मेहनत से दे रहे हैं ना, नहीं अपनी नहीं मेहनत के साथ जो उनका में। जो वो खर्च जो कर रहे हैं, सदका जो वो कर रहे हैं, वो मजबूरन कर रहे हैं या वो भी अपनी खुशी से कर रहे हैं? सर वो भी खुशी से कर रहे हैं। हाँ, तो फिर इसीलिए इससे मुराद है कि जो बढ़ चढ़ कर देने वाले, दिल जी खोल भाई, कर अब दे। अब बढ़ चढ़। मैंने अब अपने सामने खोले हैं तर्जुमे ना, ये अपने मोबाइल में, तो मोहम्मद जी जी जूनागढ़ी साहब ने तर्जुमा किया है कि जो दिल खोल कर देते हैं, ठीक है। ठीक हो गया भाई, और अब मौलाना मौदूदी ने कहा है कि जो बरजा और रुगबत देने वाले, बरजा और रगबत देने वाले, ठीक ठीक हो ठीक गया। हो। और जी तफसीर जी जी जलालैन वाले ने कहा है कि अल मुतवईना अल मुतनफ्फिलीना, और तकी उस्मानी साहब ने क्या कहा है जी, ये भी देख लेते हैं। तकी उस्मानी साहब ने लिखा है कि दोज हु टॉन्ट द बिलीवर्स हु वॉलंटेरिली गिव आर्म्स एंड हैव नथिंग, वॉलंटेरिली। और अब्दुल हलीम ने क्या कहा है, हु गिव फ्रीली। बहरहाल वही बात है कि मुराद इससे यही है, बरजा और रगबत, जिस तरह ये सैयद अबुल आला मौदूदी रहीमहुल्लाह ने लिखा है, या फिर जिस तरह जूनागढ़ी साहब ने रगबत लिखा है कि दिल खोल कर खैरात करते हैं। तो मैंने क्या माना किया था कि जो रगबत के साथ देते हैं, ये हमारे हमारे जी, हाँ ये हमारे शुयूख का तर्जुमा है, शेख सैयद अब्दुस्सलाम रुस्तमी रहिमहुल्लाह। तो अच्छा जी, कोई मतलब और? रुस्ता जी, दूसरा जी जी दूसरा ये था, तो हमने एक जगह पर, दो जगह पर ना, एक ही आयत में दो मरतबा एक जगह पे वहम्मु बिमालम बिमालम वहम जनालू, जनाल, जी, वहम हाँ, और जनाल, उसके साथ आगे वमा नाकामु, और हाँ एक जगह जी पर हमने इसका तर्जमा नहीं में किया है और एक में जो के जी मायने जी में किया हाँ है। जी हाँ जी बारक अल्लाह फीकुम, तो बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। प्यारे भाई, ये बात मैं पहले कई मरतबा, ये बात हुई है पहले भी कि माँ जो है, माँ कभी नाफिया होता है, कभी माँ मौसूला होता है, ठीक है। तो जो माँ मौसूला होता है उसका माना होता है जो का, जैसे वह हम्मू बीमा लम यनालू, उन्होंने उस बात का इरादा किया कि जो चीज लम यनालू, जिसको वो हासिल नहीं कर सके। तो यहाँ पर माँ जो है वो मौसूला है, ठीक है। और व मा जी नकमू, मा नकमू, इसमें माँ जो है वो नाफिया है, ठीक है, ठीक जी बिल्कुल ठीक हो गया हो गया जी। जी जी बारह सर एक करो। सवाल है मेरा, सर जी वालेकुम सलाम, तनवीर हुसैन। आपसे पूछ रहा था ये माँ की पहचान कैसे होगी कि मतलब उसे कब जो के लिए इस्तेमाल कर रहा और कब नहीं के लिए कर रहा है। चलें, अच्छा सवाल है, माशाल्लाह बारकल्लाह फीकुम। आप ये बताएं कि आज आपका पहला दिन है क्लास में तनवीर भाई? जी सर, मैंने एक एडमिशन लेट हुआ था, दूसरा कुछ मसला मसाइल की वजह से मैंने लेक्चर नहीं लिया। चलें, अहलम वसहलम मरहबा, आपका आना अल्लाह ताला मुबारक करे। मैं दरअसल नाम मैं देखता रहता हूँ, तो कोई नया नाम हो तो मुझे अंदाजा हो जाता है कि ये नाम नया है, तो इस वजह से मैंने आपसे पूछा। बारकल्लाह फीकुम। सवाल बहुत अच्छा है कि बा का अंदाजा कैसे होगा कि ये बा यहाँ पर किस वजह से है। तो इसका अंदाजा होता है कसरत मुजावलत से। कसरत मुजावलत क्या होता है कि जब बंदा अरबी उसलूब से वाकिफ हो जाता है, पढ़ता रहता है पढ़ता रहता है पढ़ता रहता है, तो फिर उसको कॉन्टेक्स्ट से खुद ही पता चल जाता है कि यहाँ पर बा किस माना में है। तो जिस जगह पे बा का कोई और माना नहीं बन रहा होता, जहां पर कोई कोई एक माना होता है, वहां पर बा उसी वही माना जो होता है वो बन रहा होता है, और कोई माना वहां पर बन नहीं रहा होता, ठीक है। तो बा जो है वो तकरीबन 14 मानी है बा के, जिसमें बा इस्तेमाल होती है, मुख्तलिफ मानी है। तो ये इंशाल्लाह हम आप तर्जुमे में आप शामिल रहे इंशाल्लाह, जहां पर भी कोई ऐसी बात आती है हम उसकी वजाहत करते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता जब आप सुनते रहते हैं सुनते रहते हैं, तो फिर आपको खुद जो है वो थिंग्स विल स्टार्ट मेकिंग सेंस, आपको खुद ही जो है वो महसूस होने लग जाता है कि वाकई यहाँ पर बा का यही माना बनता है। मिसाल के तौर पर अब ये मुझे सामने नजर आ रहा है कि वकरीहू अन युजाहिदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम, और उन्होंने नापसंद किया कि जिहाद करें अपने मालों और अपनी जानों के साथ। तो अपने माल और जान के साथ जिहाद करना, अब इधर ये मतलब साथ का मतलब यहाँ पर वो वाला साथ नहीं है कि एक चीज पड़ी हो और एक चीज उसके साथ पड़ी हो, उसको भी हम साथ कहते हैं, लेकिन यहाँ पर साथ का वो मतलब नहीं है।
माना यही है कि अपने माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करना उसको जिहाद बिल माल कहेंगे, और अपनी जान को अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देना इसको जिहाद बिन नफ्स कहेंगे। तो इसको हम कहते हैं कि ये बात मुतअद्दी, बात तअद्दी के लिए है, यानी कि जो युजाहिदू है इसको मुतअद्दी करने के लिए ये बा है। तो इस तरह हर जगह पे जो है वो मुख्तलिफ माना होता है, वो कॉन्टेक्स्ट से अंदाजा हो जाता है। ठीक है, तो इंशाल्लाह हम जहां पर भी कोई ऐसी बात आएगी उसकी वजाहत करेंगे। इसके लिए कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता कि जिससे पता चल जाए कि जब बा इस तरह की होगी तो ये बा सबबिया है, जब बा इस तरह होगी की होगी तो ये बा फलानी है। तो इसका कोई ऐसा रूल नहीं होता, ये कॉन्टेक्स्ट ही इसका तयन कर रहा होता है। ठीक है जी तनवीर भाई, जी ठीक है सर। बारकल्ला फीक। तो फरिहल मुखल्लफूना बिमक़अदिहिम खिलाफा रसूलिल्लाह, इस आयत के अंदर मुनाफिकीन को जजर है और मुनाफिकीन की बाज बुरी सिफात का तज़करा है। तो फरिहल मुखल्लफूना, मुखल्लफून पीछे रह जाने वाले, पीछे रह जाने वाले जिनको पीछे कर दिया गया है, फरिहा वो खुश होते हैं, अल मुखल्लफूना जो पीछे छोड़ दिए गए हैं, और ये कौन है जो जिहाद से पीछे रह जाने वाले, ये खुश होते हैं बिमक़अदिहिम अपने पीछे बैठ रहने पर, अपने पीछे बैठ रहने पर खुश होते हैं, खिलाफा रसूलिल्लाही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पीछे बैठ रह जाने पर। इसके दो माना हो सकते हैं, एक माना इसका ये हो जाता है, ये हो सकता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत के लिए पीछे बैठ रह जाने पर। ठीक है, अगर इसको हम मफूल लहू बनाए तो वो खुश होते हैं अपने पीछे बैठ रह जाने पर अल्लाह के रसूल की मुखालफत करने की वजह से। ठीक है, या फिर अगर हम इसको खल्फ के माना में करें तो माना क्या होगा कि अल्लाह के रसूल से पीछे बैठ रह रह बैठे रह जाने पर जो है वो पीछे रह जाने वाले खुश होते हैं। तो ये मुनाफिकीन के इसके अंदर तीन चार उयूब का तज़करा है। पहला ऐब क्या है? जिहाद से पीछे बैठ रह जाना, जिहाद से पीछे रह जाना पहला ऐब। दूसरा ऐब ये है कि उस पर खुश भी होना। ठीक है, एक तो ये कि पीछे रह गए, दूसरा ये है कि फिर उस पर खुश भी होते हैं, और तीसरा ये है कि उसमें अल्लाह के रसूल की मुखालफत भी है कि अल्लाह का रसूल जो है वो जिहाद पर रवाना हुआ है और उसने कहा है कि सब लोग मेरे साथ चलें, लेकिन ये उससे उसकी मुखालफत करते हुए पीछे रह जाते हैं। और वकरीहू, और ये नापसंद करते हैं, अय्यु जाहिदू इस चीज को कि ये जिहाद करें, बी अमवालिहिम व अनफुसिहिम अपने मालों से और अपनी जानों से, फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में। और ये क्या कहते हैं? वकालू, और कहते हैं ला तनफिरू फिल हर, नहीं, बड़ी गर्मी है, इतनी गर्मी के अंदर अल्लाह के रास्ते में मत निकलो। तो एक तो ये कि ये खुद भी पीछे रहते हैं, दूसरा ये दूसरों को भी बहाने बताते हैं पीछे रहने के। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, फरिहल मुखल्लफूना बिमक़अदिहिम खिलाफ रसूलिल्लाह, खुश होते हैं पीछे रह जाने वाले अपने पीछे रह जाने पर अल्लाह के रसूल से, और वकरीहू अय्यु जाहिदू बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम, और नापसंद करते हैं इस चीज को कि वो जिहाद करें अल्लाह के रास्ते में अपने माल और अपनी जान के साथ, अपने मालों के साथ और अपनी जानों के साथ। अमवाल को मुकद्दम किया है क्योंकि माल की जरूरत पहले होती है जान की जरूरत से, माल अगर खर्च ना हो तो जान भी अल्लाह के रास्ते में देना मुश्किल हो जाता है। वकालू, और ये कहते हैं ला तनफिरू फिल हर, इतनी सख्त गर्मी में अल्लाह के रास्ते में मत निकलो, मत निकलो इतनी सख्त गर्मी में। तो आपको जिस तरह ये पहले भी बात हुई थी कि जंगे तबूक का मौका जो है, इस मौके पे काफी सारी मुश्किल चीजें जो हैं वो इकट्ठी जमा थी, काफी सारी मुश्किल चीजें इकट्ठी जमा थी। मसलन मिसाल के तौर पे सर आप दोबारा 1 मिनट पूछ ले, वो मेरे थोड़ी नेटवर्क मसला आ रहा था, अब आपकी आवाज आई अच्छा जी, मैं पूछ रहा था कि जंगे तबूक के मौके पे क्या क्या है। सर रुकावटें थी, क्या क्या मुश्किलात थी। जी चलें, आयशा रिफत आप बताएं। एक उस टाइम पे आपने बताया था कि वो खजूर की फसलें पक के तैयार थी, तो उनमें इनका यानी के लोगों का ये भी था कि इस टाइम पे हमारी खेत तैयार है। उसके अलावा काफी दूर का सफर था, माल भी चाहिए था बहुत ज्यादा इसके लिए, और सवारियां भी चाहिए थी, और फिर ये मुनाफिकीन थे जो बीच में से रोक रहे थे लोगों को। और एक सबब रह गया जी, कोई और बताए। हाँ खुराक की कमी, सर गर्मी भी शदीद थी। ये गर्मी वाला किसने बताया, गर्मी वाला किसने बताया जी? सर मैंने इरम वाली। जजाकल्ला। तो उस मौके पे
काफी सारे असबाब जो थे वो क्या थे, वो ये थे कि फसलें पक चुकी थीं, खजूरों के काटने का वक्त था और गर्मी बहुत शदीद थी, सफर बहुत दूर का था और दुश्मन बहुत ताकतवर था। ठीक है, दुश्मन बहुत ताकतवर था, सफर बहुत दूर का था और फसलें जो है उनको काटने का वक्त था और गर्मी बहुत शदीद थी। तो ये सारी चीजें जो है वो इकट्ठी हो चुकी थी। तो मुनाफिकीन क्या कहते थे, ला तनफिरू फिल हर, इतनी गर्मी में मत निकलो। तो अब अल्लाह ताला ने जो उसका जवाब दिया वो बड़ा ही बहुत ही ज्यादा आई ओपनिंग है, बहुत ही ज्यादा उसमें हमें गौर करना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल ए नबी आप कह दीजिए, नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, जहन्नम की आग जो है वो ज्यादा गर्म है, ज्यादा शदीद हरारत वाली है। लौ कानु यफकहून, अगर ये फकाहत रखते होते, अगर ये समझ रखते होते। तो अगर आप इस आयत पर गौर करें तो इस आयत के अंदर एक बहुत ही जबरदस्त नुक्ता है। वो क्या है, वो ये है कि हकीकी समझदारी क्या है, हकीकी फकाहत क्या है, हकीकी फकाहत क्या है। हकीकी फकाहत ये है कि इंसान दुनिया की मशक्कतों और दुनिया की आसानियों की हकीकत को भी जान ले कि दुनिया की मशक्कतें आरजी हैं, दुनिया की आसानियां आरजी हैं, और इसके मुकाबले में आखरत की मशक्कत, आखरत की आसानी, उनको भी इंसान उनकी हकीकत को जहन में रखे कि आखरत की मशक्कत दुनिया की मशक्कत से बहुत ज्यादा शदीद है और आखरत की आसानी दुनिया की आसानी से बहुत ज्यादा बेहतर है, एवर लास्टिंग है, हमेशा रहने वाली है। तो जब बंदा इन दोनों चीजों को सामने रखे और फिर इन चीजों को सामने रख कर अपने अमल का तायुन करे कि मैंने क्या करना है, तो ये बंदा वो है कि जो हकीकतन जिसके अंदर समझ है, जो हकीकतन समझदार है। ठीक है, अगर एक बंदा दुनिया की जल्दी मिल जाने वाली आसानियों के लिए आखरत की सख्तियों का जो है वो को बर्दाश्त कर लेगा, अगर बंदा ये ऐसा सौदा कर ले कि जिसमें वो दुनिया की जल्दी मिल जाने वाली आसानी को ले ले लेकिन आखरत की जो बहुत सख्त मशक्कत है उसको इग्नोर कर दे, तो ऐसे बंदे को समझदार नहीं कहा जा सकता, ऐसा बंदा समझदार नहीं है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब वो कहते हैं कि ला तनफिरू फिल हर, इतनी शदीद गर्मी में निकल रहे हो अल्लाह के रसूल के साथ जिहाद करने के लिए, ये कोई समझदारी है? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, जो जहन्नम की आग है जिसमें तुम जाओगे जिहाद तर्क करने की वजह से, जिसमें तुम जाओगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करने की वजह से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करके पीछे बैठ रह जाने की वजह से, तो वो जहन्नम की आग इस मौजूदा धूप और गर्मी से ज्यादा शदीद है। तो लौ कानू यफकहून, अगर ये फकाहत रखते होते, अगर ये समझ रखते होते तो ये ऐसा फैसला ना करते। तो दुनिया के अंदर अमूमी तौर पर जो लोग जिसको समझदार कहते हैं, लोग किसको समझदार कहते हैं, हमारे मुआशरे में, हमारी फैमिलीज में, हमारी सोसाइटी में, जो बंदा बहुत ज्यादा दुनिया के अंदर कामयाब हो जाता है, दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा आसानियां हासिल कर लेता है, दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा वो आसाइशें जो है वो इकट्ठी कर लेता है, तो अल्लाह ताला की नज़र में असल फकाहत और असल समझदारी ये नहीं है। अल्लाह ताला की नज़र में असल फकाहत और असल समझदारी क्या है कि इंसान इस बात को समझ ले कि दुनिया की आसाइशों की क्या हकीकत है और दुनिया की मशक्कतें इनकी क्या हकीकत है, और इसके मुकाबले में आखरत की आसाइशों की क्या हकीकत है और आखरत की मशक्कतों की क्या हकीकत है। इस बात को समझ लेना, इस बात को अपने सामने रख कर अपनी जिंदगी के डिसीजन लेना और अपनी जिंदगी के फैसले करना, हकीकी समझदारी ये है। तो आपको इस आयत की और इस बात की समझ आई है जो बात मैंने की है? जी सर। अच्छा, लौकानु यफकहून, अब फल यजहकु कलीलन वलयबकु कथीरा, इनको चाहिए कि बहुत कम हंसें और बहुत ज्यादा रोएं, इनको चाहिए कि बहुत कम हंसा करें और बहुत ज्यादा रोया करें। क्यों? इस वजह से कि कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, जहन्नम की आग जो है वो बहुत शदीद है जो इनके इंतजार में है, मुनाफिकीन के। तो इनको दुनिया के अंदर, इनको अगर ये पता हो कि हमारे लिए आखरत में क्या चीज इंतजार कर रही है, तो इनकी हंसी और इनका मौज मस्ती जो है ये गायब हो जाए और इनका बहुत ज्यादा जो है वो वक्त रोने में ही गुजरे। तो फल यजहकु कलीलन वलयबकु कसीरा, चाहिए कि ये बहुत कम हंसें और बहुत ज्यादा रोएं। जजाअम बिमा कानू यक्सिबून, ये जो नारु जहन्नम है ये बदला है, बदला इनको दिया जाएगा उस चीज का, उस चीज का बदला किस चीज की वजह से दिया जाएगा, बीमा,
उस सबब से के जो कानू यकसीबून, जो ये अमल किया करते थे दुनिया में, उस अमल के बदले, उस अमल के वजह से इनको ये बदला दिया जाएगा जो अमल ये दुनिया में किया करते थे। हम यहीं तक आज इंशाल्लाह पढ़ते हैं, आगे से हम अगली क्लास में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। रजाकल्लाहु इला तौइफतिन मिनहु। जी तनवीर भाई पूछिए। सर वो पूछ रहा ये था कि थोड़ा बता दे सबक को याद किस तरह किया जाए, मतलब रिवाइज किस तरह करे, दोबारा लेक्चर आपका सुन लिया करे या कोई थोड़ा नोट कर लिया करे कुछ। जी इसका तरीका कार ये है कि आप एक कुरान पाक मिलता है ब्याज वाला कुरान पाक होता है, जिसके साइड पे वाइट जगह होती है, साइडों पे भी होती है, आयात के नीचे भी जगह होती है, उसको कहते हैं ब्याज वाला कुरान। तो अगर आप वो कुरान ले लें तो आयात के बारे में एक तो हम बताते हैं, हर आयत के साथ एक उनवान बताते हैं आयत का। मसलन हम कहते हैं कि इस आयत में जजर है, इस आयत में वईद है, इस आयत में तख़वीफ़ दुनियावी है, तख़वीफ़ उखरवी है, इस आयत में बशारत है, इस आयत में तरगीब इल कुरान है। ये सारी बातें हर आयत के बारे में हम करते हैं, हर आयत के बारे में एक उनवान हम बताते हैं, उस उनवान को नोट कर लें। फिर हम आयात का रब्त बताते हैं आपस में कि पिछली आयत के अंदर ये कहा तो अब इस आयत के साथ उसका रब्त ये है। अगर किसी जगह पे ऐसी बात हो तो उसको नोट कर लें। इसी तरह जो है वो अल्फाज के मानी होते हैं, मुश्किल अल्फाज के मानी, उन मानी को नोट कर लें। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो इंसान खुद भी इस बात को सेंस कर लेता है कि कौन सी चीज़ ऐसी है कि जिसको नोट करना चाहिए। तो वही बातें, वही चीज़ें जो है उनको आप नोट कर लें। तो मेरा ख्याल है कि ये काफ़ी है, इसमें किफ़ायत है इंशाल्लाह। और जो MCQs भी आते हैं, जो क्विजेज होते हैं, वो इन्हीं चीज़ों में से होते हैं, जो चीज़ें हमने पूछी होती हैं या जो चीज़ें हमने बताई होती हैं क्लास में। तो इसका अलहदा से कोई, अगर आप दोबारा लेक्चर सुनेंगे तो ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है, इतना ज़्यादा टाइम मेरा ख्याल है नहीं होता किसी के पास भी। तो लेक्चर जो है वो आप रेगुलरली लें क्लास में, और बाकी जो है वो आप हाथ में कलम और वो रखें ब्याज वाला कुरान पाक, और उसके ऊपर नोट करते रहें जहाँ जहाँ पर भी कोई अहम चीज़ जो है वो बताई जाए। ठीक है, चलो बेहतर है सर, बारकल्लाहु फीकुम, हय्याकल्लाह। कोई सवाल है और तो पूछ लीजिए, 3 मिनट है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सर उस्ताद जी ये पूछना था कि हमने ये 10 पारे पूरे कर लिए पीछे, यानी कि सूरह अनफाल के एंड से। अच्छा, नहीं नहीं, असल में इस सेमेस्टर में हमने शुरू ही सूरह अनफाल से किया, और सूरह अनफाल से शुरू किया है, और अभी हमने सूरह अनफाल पढ़ी है और सूरह तौबा भी हम पढ़े हैं, पिछले पारे अभी नहीं पढ़े। सर अब टोटल पढ़ेंगे कितना, थोड़ा ये बता दीजिए, पूरे 4 साल में इंशाल्लाह। पूरे 4 साल का तो मुझे आइडिया इसलिए नहीं है कि फिलहाल मेरे पास इस सेमेस्टर का है जो सबक है तर्जुमे का। तो इस सेमेस्टर में हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे सूरह राद तक इंशाल्लाह। इरादा तो मेरा यही है कि इंशाल्लाह हम सूरह राद तक पढ़ेंगे, बाकी इंशाल्लाह देखते हैं कि क्या बनता, अल्लाह ताला खैर करे। जी ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम, इंशाल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होगी। हय्याकुमुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।